सर्दी या खांसी के लिए फ़ायदेमंद आहार। क्या आप भी सर्दी और खांसी से परेशान हैं? जब आप किसी मीटिंग या कक्षा में हो तो लगातार खांसना और छींकना बहुत कठिन हो सकता है। ये खाद्य पदार्थ खांसी और सर्दी के लक्षणों को प्रभावी ढंग से कम करने में मदद कर सकते हैं। शहद। जब भी आपको खांसी हो, यह उपाय कुछ ऐसा है जिस पर आप हमेशा भरोसा कर सकते हैं। एक अध्ययन के अनुसार शहद एक शक्तिशाली एंटीबायोटिक है। खांसी और सर्दी के लक्षणों को कम करने के लिए आप एक बड़ा चम्मच शहद ले सकते हैं या इसे गर्म पानी, नींबू या अदरक की चाय के साथ मिला सकते हैं। अदरक अपनी तेज सुगंध के लिए जाना जाता है। अदरक के तेज स्वाद और गले पर इसके प्रभाव के कारण ज़्यादातर लोग अपने चाय में अदरक मिलाते हैं। सर्दी और खांसी के लक्षणों को कम करने के लिए आप ताज़ा अदरक को अपनी चाय या दूध में मिला सकते हैं। इसे अपने खाने में शामिल करना भी फ़ायदेमंद हो सकता है। लहसुन सिर्फ एक मसाला नहीं बल्कि दवा भी है। आप कच्चा लहसुन खा सकते हैं या इसे अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। सूप, दाल और करी में लहसुन मिलाने से खांसी और सर्दी के लक्षणों को कम करने में मदद मिल सकती है और इसका नियमित रूप से सेवन करने पर आपकी इम्यूनिटी में सुधार होता है। हर्बल चाय अदरक, तुलसी, मुलेठी, काली मिर्च, नींबू, कैमोमाइल आदि के साथ पीने से गले में खराश को शांत करने में मदद मिल सकती है। यह बलगम को पतला करने में मदद करता है ताकि वो आसानी से निकल सके। दही। अपने आहार में प्रोबायोटिक शामिल करने से सामान्य सर्दी और फ्लू जैसे संक्रमणों से लड़ने में मदद मिल सकती है। दही में स्वस्थ बैक्टीरिया सर्दी और खांसी की अवधि को कम करने में मदद करते हैं। साथ ही दही की मलाईदार बनावट गले की खराश को कम करने में मदद कर सकती है। खट्टे फल विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट से भरे हुए हैं। यह सूजन को कम करने और संक्रमण से लड़ने में भी मदद करते हैं। खांसी और सर्दी के लक्षणों से निपटने के लिए आप नींबू पानी या नींबू की चाय पी सकते हैं। इसमें शहद मिलाने से बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। संतरा खाना भी फायदेमंद होता है। हल्दी वाला दूध भारत में बहुत लोकप्रिय है। हल्दी के औषधीय गुण करक्यूमिन की उपस्थिति के कारण होते हैं जो हल्दी को अपना रंग भी देता है। जल्दी राहत पाने के लिए अपने हल्दी वाले दूध में कुछ काली मिर्च और अदरक मिला सकते हैं। तो अगली बार जब भी आपको सर्दी या खांसी हो, आप ये घरेलू नुस्खे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको फिर भी राहत ना मिले तो अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।